नमस्कार, पूनम्स किचन में आपका स्वागत है। आज हम गैस पर रोस्टेड चिकन बनाएंगे। 1 किलो चिकन, इसमें छोटे छोटे कट लगाने हैं हमें इस तरह, और 1.5 छोटा चम्मच लाल मिर्च, 1.5 छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, 2 छोटे चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा है। और ये आधा कप दही, 1 पिंच रेड कलर डालेंगे खाने वाला, ये लिक्विड भी आता है तो उसमें 2 बूंद आप डाल सकते हैं। ये 1 चम्मच रिफाइंड है, सर्विस स्पून, और 2 छोटे चम्मच गार्लिक और जिंजर का पेस्ट डालेंगे, कुछ धनिया की पत्तियां और 1 नींबू। अब इसमें गार्लिक और इसका जिंजर का पेस्ट 2 चम्मच डाल लेंगे हम, और लाल मिर्च पाउडर, नमक, गरम मसाला, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर, और दही, ये सब मिक्स करेंगे। थोड़ा रेड कलर, हमारा ऑयल गरम हो गया। अब इसमें हम चिकन के पीसेस डाल देंगे। इसको हमने आधा घंटा के बाद बनाया है, आधा घंटा मैरिनेट किया है। अब गैस को तेज रखेंगे और 10 मिनट के लिए इसको ढक के रख देंगे। आप बीच बीच में इसको चेक करते रहें, इसमें काफ़ी पानी आ जाएगा। दस मिनट हो गए। ये बीच बीच में आप देखते रहना, 10 मिनट के बीच में मैं भी इसको देखता रही हूँ। अभी 5 मिनट के लिए और ढकेंगे इसको, और गैस को मीडियम रखें। पाँच मिनट हो गए। इसको बनाने में 20 से 25 मिनट मिनिमम लगते हैं, और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको ज़्यादा सॉफ्ट करना चाहते हैं तो और 5 मिनट बढ़ा लें। अब हम इसको खुला ही थोड़ा फ्राई करेंगे, ताकि इसका ये जो पानी है, इसके अंदर जो ग्रेवी है, ये इसमें आ जाए सारी। अब हमारी जो ग्रेवी है इसके अंदर सब मिल गई है, और नींबू डालेंगे। मैंने आधा नींबू लिया है, और इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमारा चिकन जो है बनकर तैयार हो गया।
गैस बंद कर दे। रोस्टेड चिकन तैयार है। एक नई रेसिपी के साथ फिर से मिलेंगे। नमस्कार।